देखिए दोस्तों, इतना बढ़िया नज़ारा है। सोचा कि थोड़ा सा वीडियो इसका बना के एक शॉर्ट आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। इतने बादल है सामने, एकदम खुशनुमा हवा चल रही है और हरियाली का तो आप पूछो ही मत। इतनी काफ़ी हरियाली है। देखो कितना सुहाना मौसम है, कितनी हरियाली है। मज़ा आता है ऐसे बादलों के बीच।